स्प्लेंडर बाइक है, अभी इसका इंजन बनाएगा, उसमें कड़कड़ाहट की आवाज़ आ रही है और इधर साइड से आवाज़ आ रही है। और कैसे आवाज़ आ रही है उसको हम सुनाते हैं और फिर उसके बाद आपको कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करना है वो भी हम बताते हैं आपको। मेरे मित्र माइक यहाँ पर लटका करके यहाँ पर, और तब हमने चेक आवाज़, जब भी इंजन बनाना होता है क्या होता है कि ये जो स्पॉकेट होता है इसको पलट के लग जाता है, ये वाला सिर्फ पलट के तभी आवाज़ आता है, तो इसको हमको पलटा के लगा देना बस। मेरे मित्र क्या हुआ कि सिर्फ पलटा देना था और कुछ नहीं। तो मेरे दोस्त इसे टाइट कर दिया गया। अब हम आपको आवाज़ सुनाते हैं। माइक इसका हम यहाँ पर लगा देते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। मेरे मित्र अब प्रॉब्लम